ध्रुव राठी की वीडियो इतनी इंगेजिंग क्यों होती है? इट इज़ नॉट बिकॉज ऑफ इंफॉर्मेशन, इट इज़ बिकॉज ऑफ डॉक्यूमेंट्री स्टाइल ऑफ साउंड डिज़ाइन। उनके वीडियो में हर ट्रांजिशन पे एक साइकोलॉजी ट्रिगर होती है, वूस, राइजर, ग्लिच, ये सब ब्रेन को कंटिन्यूसली स्टिमुलेट करते रहते हैं ताकि आपका अटेंशन ब्रेक ना हो। और नोटिस करना, जब सीरियस टॉपिक आता है, सरप्राइज, हार्ट बीट, ये सब चीज़ें क्रिएट होती हैं क्योंकि ह्यूमन ब्रेन विजुअल से पहले साउंड इफेक्ट को इमोशनली फील करता है, इसलिए साउंड डायरेक्टली इमोशन कंट्रोल करते हैं। डॉक्यूमेंट्री स्टाइल ऑफ वीडियो में सिर्फ बैकग्राउंड नहीं होता, एक पूरा इन्वायरमेंट क्रिएट किया जाता है। फॉर एग्जांपल, किसी सिटी के बारे में बात हो रही है तो वहाँ पर क्राउड्स, मेट्रो, बर्ड्स, ये सब रियल एम्बियंस लेयर यूज होती हैं ताकि व्यूअर को लगे कि वो रियल चीज देख रहे हैं। और एक स्मार्ट ट्रिक, म्यूजिक को कभी कभी बीच में कट कर देना जिससे व्यूअर का अटेंशन उस वाले पार्ट पर बढ़ जाए। तो अगली बार सिर्फ विजुअल्स मत देखो, साउंड डिजाइन को स्टडी करो क्योंकि ऑडियंस आंखों से कम इमोशन से ज्यादा वॉच करती है। आपको इमोशन के साथ साउंड डिजाइन के नाम चाहिए तो कमेंट करो इमोशन और फॉलो कर लेना। मैं अपना पूरा पैक आपके डीएम में सेंड कर दूंगा।